नाम क्या हुआ? रूपलाल माता मेरा नाम है सर जी। कहाँ से आप हैं? निमिया घाट से। क्या दिक्कत था आपको? दिक्कत था, मेरे पिताजी का पुराना से पुराना खांसी था। अच्छा। तो इस अल्टोस का हिल कप सिरप जो है उपयोग में लाए। कहाँ पे हिल सिरप? थोड़ा सा दिखाएं हाथ पे ले करके। ये अच्छा। है ठीक है। इसको यूज किए कितना दिन में रिजल्ट ये मिला? 3 से 4 दिन में राहत मिला। अच्छा अच्छा। और अभी बहुत बढ़िया है। और आप ठीक हो गया? हाँ, ठीक तो हो आपको गया। 20 ये धनबाद से रिपोर्ट लाए हैं तो देखे उसमें नेगेटिव आया। तो किसी प्रकार का कोई बीमारी नहीं आया। कितने साल से वो खांसी से परेशान थे सर? लगभग 1.5 से 2 साल से। 1.5-2 साल से। अभी बहुत बेहतर है? हाँ, अभी अच्छा है। बढ़िया। और लोगों को क्या मैसेज देना चाहते हैं आप? मैसेज हम यही देना चाहते हैं कि कौन सा कंपनी का है? ये अल्टोस कंपनी की है। अल्टोस कंपनी। जी। तो अल्टोस को धन्यवाद देना चाहते हैं आप? हाँ, एकदम। चलिए, लोगों को क्या बताना चाहते हैं, मैसेज क्या मैं देना यही चाहते हैं? बताना चाहता है कि यदि स्वस्थ रहना है या खांसी से दूर होना है तो अल्टोस का ये हिल कप सिरप को उपयोग में ले। चलिए, थैंक यू सर। और अपना स्वास्थ्य बढ़िया रखें। चलिए, थैंक यू। फ्रेंड, देखिए कि एक हिल सिरप जो रूपलाल जी निमिया घाट के रहने वाले व्यक्ति हैं, जो कुछ पहले साल इसको खांसी से परेशान था, इसका फादर को, जो इसको यूज़ किया और बहुत अच्छा बेहतर रिजल्ट मिला। तो चाहते हैं कि अल्टोस का ये बहुत शानदार कफ सिरप है, इसको ज़्यादा ज़्यादा लोग को शेयर करें, लोग को घर तक पहुंचाएं। और आयुर्वेद में है, इसको यूज करें, हमेशा स्वस्थ रहे। जय हिंद, जय भारत, जय अल्टोस। नमस्कार, थैंक यू।